Oh no! ये होगा, अब बोरे ने निकलना पड़ेगा। ये मेरे जूते, ओह वाओ! ये तो दो बस है, ट्रक और बस। ये देखिए गाइस, ये सिटी बस है कलर का। ये देखिए गाइस, ये फ्रेश वाटर ट्रक है। यहाँ पर लिखा है फ्रेश वाटर ट्रक, FRESH फ्रेश WATER वाटर ट्रक। और मैं तो ये सब्जी उठाने वाला था। आई और नहीं हो पाएगा, ये बहुत बड़ा सा ट्रक और बस नहीं होगा। ये दोस्त आ जाए, और इसका नाम कान्हा है। तो गाइस, तो दोस्तों, ये तुम पकड़ो, और ये तुम पकड़ो। मैं बोरे में घुसता हूँ, फिर आगे चलेंगे। तो दोस्तों, ओ दोस्तों, आजा, ये मुझे क्या मिला है, देखो। ये देखो दोस्तों, ये तो क्या है, फायर ट्रक है ना। यहाँ पर फायर ट्रक लिखा है। ये ऐसे भी होता है दोस्तों, देखिए गाइस, ये ऐसे होता है। देखिए गाइस, ये ऐसे भी होता है। तो गाइस, इसको बंद करते हैं। ये लो, पकड़ो। गोल्डन कार है, वाओ! इतना बढ़िया गोल्डन कार है, देखिए गाइस। इसका ये देखिए, बत्ती बहुत सुंदर दिख रहा है, जल रहा है भी है। ये लो, पकड़ो। तो आगे चलते हैं। वाओ! ये देखिए गाइस, ये मुझे बहुत सारा गाड़ी मिल गया। ओह नो, यहाँ पर तो बहुत सारे गाड़ी हैं, और ये मैं नहीं पकड़ सकता, मैं बोरे में हूँ। तो गाइस, मैं दोस्तों को बोलता हूँ ले जाएं। दोस्तों आओ, जल्दी आओ। ये देखो, ये पकड़ो। ये तो क्या है, जोश। ये है जोश। इतना सारा गाड़ी है, ये लो पकड़ो। ये JCB है, देखो। और ये ऑटो है, पकड़ो। और देखिए गाइस, ये CNG ट्रक है। देखिए गाइस, ये बस है, ये ऐसे भी होता है। Oh no!
दोस्तों आगे क्या मिलता है दोस्तों देखेंगे। चलो हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।